दोस्तों नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल एयर एग्जाम पर। राजस्थान की हर छोटी बड़ी अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कोई भी जरूरी जानकारी मिस ना हो। तो दोस्तों हम चलते हैं आज की नई अपडेट की ओर। दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं राजस्थान एलडीसी भर्ती 2026 से जुड़ी बड़ी अपडेट के बारे में। मैं आप सभी को बता दूं, टाइपिंग टेस्ट 3 गुना परिणाम अगस्त अंत तक जारी होने का प्रयास। आज मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूं टाइपिंग टेस्ट के बारे में और रिजल्ट के बारे में। अगस्त या अंत तक होने वाला है। अब हम सबसे पहले बात कर लेते हैं बड़ी अपडेट के बारे में। राजस्थान एलडीसी भर्ती 2026 के टाइपिंग टेस्ट का 3 गुना यानी 3x परिणाम जारी करने की तैयारी चल रही है। अभ्यर्थियों के लिए यह महत्वपूर्ण अपडेट माना जा रहा है। क्या जानकारी मिली है? प्राप्त जानकारी के अनुसार 3 गुना परिणाम जारी करने का प्रयास है। लक्ष्य अगस्त 2026 का अंतिम सप्ताह। प्रक्रिया पूरी होने पर परिणाम जारी किया जाएगा। यदि अगस्त में परिणाम नहीं आता है, यदि प्रशासनिक या तकनीकी कारणों से प्रक्रिया पूरी नहीं हो पाती है, तो परिणाम सितंबर 2026 के अंत तक जारी हो सकता है। 3 गुना परिणाम क्या होने वाला है, इसके बारे में मैं आपको बता दूं। 3 गुना परिणाम का अर्थ है कि रिक्त पदों की संख्या से लगभग 3 गुना अभ्यर्थियों को अगले चरण के लिए शामिल किया जा सकता है। अंतिम चयन नियम अनुसार होने वाला है। अब हम बात करें कि अभ्यर्थियों को क्या करना चाहिए। दोस्तों मैं आपको बता दूं, आधिकारिक वेबसाइट पर नियमित नज़र रखें, दस्तावेज पहले से तैयार रखें, किसी भी अफवाह पर भरोसा ना करें, केवल आधिकारिक सूचना को ही अंतिम मानें। आगे की संभावित प्रक्रिया की अगर हम बात करें तो परिणाम जारी होने के बाद मेरिट सूची, दस्तावेज सत्यापन, अंतिम चयन सूची और नियुक्ति प्रक्रिया, ये सभी प्रोसेस होने वाले हैं। महत्वपूर्ण सलाह की अगर हम बात करें तो किसी भी सोशल मीडिया पोस्ट या वायरल मैसेज पर तुरंत विश्वास ना करें। अधिकृत सूचना आने तक धैर्य बनाए रखें। और जैसा कि हमने इस वीडियो में समझाया कि 3x परिणाम जारी करने का प्रयास है। संभावित समय अगस्त अंत तक बताया गया है। आवश्यकता होने पर सितंबर अंत तक भी जा सकता है, जाने की संभावना है। आप इस सभी सूचनाओं को आधिकारिक वेबसाइट पर लगातार चेक करते रहें। दोस्तों अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अधिक से अधिक अपने दोस्तों के साथ शेयर करें।